और अभी ऐसा लग रहा है कि हमारा पॉपट कट चुका है, बिल्कुल मज़ा नहीं आया साउंड में। तो ये है मेरा पहले वाला माइक और ये है जो मैंने अभी मंगवाया है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे फिर से एक नए वीडियो में। सबसे पहले आप सभी को नमस्ते, प्रणाम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो में। तुमने जिंदगी तबाह कर दी। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि गोप्रो की साउंड को कैसे क्लियर किया जाए, कैसे प्रोफेशनल लेवल पर लेकर जाया जाए। हालांकि अभी तक मेरा खुद के मोटोव्लॉग सेटअप पर जो गोप्रो लगा उसका साउंड इतना क्लियर नहीं है। आपने देखा होगा इससे पिछली वाली वीडियो में बहुत गंदा साउंड आ रहा था। तो आज उसी को लेकर ये वीडियो होने वाली है। आज उसका सारा काम शॉर्ट कर देंगे, तो बन रही है। और आपके भी किसी फ्रेंड के या किसी के भी पास गोप्रो होगा या आप देख रहे हो आपके पास भी हो सकता है, तो आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाली है वीडियो, तो बन रही है। तो आप देख सकते हो ये मैंने माइक लगाया हुआ है, ये सामने हेलमेट में आप देख पा रहे होगे। और बहुत परफेक्ट जगह पर लगाया हुआ है, साइड में लगाया हुआ, आप देख सकते हो। सेंटर में नहीं लगाया है। कई बार क्या होता है कि अगर सेंटर में लगा देते हैं तो फटी हुई आवाज़ आती है, मुंह की भाप से। बट ये साइड में लगा हुआ है, बट फिर भी ये इतना प्रॉब्लम कर रहा है। तो अभी इसी के बारे में डिटेल में मैं आपको बताता हूँ। मैं माइक अडेप्टर गोप्रो का जेन्युइन यूज़ कर रहा हूँ। माइक अडेप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। माइक अडेप्टर मैंने चेक कर लिया है गोप्रो हीरो 9 के सेटअप पर लगाकर, बट माइक अडेप्टर सही है। माइक में प्रॉब्लम आ रही थी, माइक में नहीं लगाकर चेक किया तो उनके साउंड में भी प्रॉब्लम आने लगी थी। इसी वजह से आज मैं माइक चेंज करने वाला हूँ। और सिर्फ माइक ही चेंज नहीं करने वाला हूँ, इसके लिए एक कन्वर्टर आता है जो कि करता है प्रोफेशनल लेवल पर इसको कन्वर्ट साउंड को, जिसको कहते हैं 3.5 mm TRRS फीमेल टू 3.5 TRS मेल कन्वर्टर। सही बोल दिया एक सांस में। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि क्या होता है वो TRRS फीमेल टू TRS मेल। बैकग्राउंड में काफ़ी नॉइस आ रही है, इग्नोर करना। तो अभी उसी के बारे में पहले आपको मैं डिटेल में बता देता हूँ कि क्या वो है और कैसे वो काम करता है। और माइक चेंज करने वाला हूँ और फिर देखेंगे कैसा क्या रहने वाला है सारा कुछ। माइक जो कि अभी मैंने मंगवाया है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। तो जी ये है वो कन्वर्टर जो कि हमारी साउंड क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा, क्लियर करेगा काफ़ी। एंड यही रीज़न रहता है अक्सर ज़्यादातर साउंड प्रॉब्लम करने का। अभी वैसे मैं इसको लगाकर भी देखने वाला हूँ। अभी मैं आपको दिखाता हूँ मेरे माइक में क्या सिस्टम था, क्योंकि नॉर्मली माइक ऐसे किसी भी गोप्रो में चलता नहीं है। अभी ये आप देख सकते हो, इसमें कोई भी कुछ नहीं लगा, डायरेक्ट केबल लगी हुई है। ये प्लग है और ये माइक है और केबल, कोई बीच में कट नहीं, कुछ नहीं। और ये ऐसे डायरेक्ट चल नहीं सकता। बट मेरा माइक चल तो रहा है, भले ही साउंड नॉइस के साथ रिकॉर्ड कर रहा है। तो उसमें ऐसा क्या है जो कि वो काम कर रहा है बट साउंड बहुत गलत रिकॉर्ड कर रहा है। तो अभी मैं उसको भी दिखाता हूँ, उसको निकाल लेता हूँ पहले और फिर आपको दिखाता हूँ। काफ़ी मेहनत की थी इसको लगाने में भी, कोई बात नहीं, अक्सर होता रहता है ये। टेप का यूज़ भी किया था। सच्चाई ब्लॉग है तो सच्चाई है, इसको भी दिखाएंगे। पूरा बिजली घर अपने हेलमेट में लेकर चल रहे थे हम अभी तक। अभी इसके बारे में आपको थोड़ा सा ज्ञान का आदान प्रदान करते हैं, क्या था इसका सारा सिस्टम। तो ये है मेरा पहले वाला माइक और ये है जो मैंने अभी मंगवाया है। तो अभी आप इसमें ये देख सकते हो, नॉर्मली जो माइक होते हैं, चाहे ये है या भले ये है, ये किसी भी कैमरे में डायरेक्ट नहीं चलते हैं, चाहे वो कोई DSLR कैमरा हो या गोप्रो हो, कोई भी। आप ये देख सकते हो। तो इसके अंदर आप ये देख सकते हो, ये जो डिब्बी सी लगी है इसके अंदर सेल डला हुआ है बेसिकली। तो इसमें अभी आप ये देख सकते हैं बटन है, कैमरे के ऊपर स्विच हो रखा है बटन। तो अभी ये कैमरे में काम कर जाएगा, भले ही साउंड कैसा भी रिकॉर्ड करे। और अभी नीचे है, अभी ये स्मार्टफोन में काम करेगा नॉर्मली। और इसमें कुछ भी नहीं लगा, आप ये देख सकते हो माइक में। तो ये सिर्फ स्मार्टफोन में काम करेगा, किसी भी आप कैमरा में या गोप्रो में लगाओगे काम नहीं कर सकता। तो ये जो यहाँ से कन्वर्ट हो रहा था अभी तक, आप ये देख सकते हो, ये स्मार्टफोन से कैमरा में, उसके लिए अलग से ये केबल आई है। इसी केबल का वो काम होता है बेसिकली। जहाँ तक कि मुझे पता है, इनमें से ऊपर वाले में या फिर बीच वाले में, इनमें से एक में जो है माइक का होता है ये, तो बट वो फ़ोन में अलग होता है और कैमरे में अलग होता है। तो इसका बस वही चीज़ वो चेंज कर देता है। अगर वो उसका ऊपर होता है तो नीचे, अब मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप समझ रहे होंगे शायद से। अभी देखेंगे, इसको लगाते हैं, हेलमेट में फिट करते हैं पैडिंग के अंदर अच्छी तरह से छुपा के, टेप उप लगा के। उसके बाद गोप्रो लगाता हूँ हेलमेट में और फिर देखते हैं क्या साउंड आ रहा है। साउंड इसके साथ भी गलत नहीं आ रहा था,
खड़े हुए पे या स्लो में कहीं बात कर रहा था, बट मैं अगर बाइक कहीं चलाने लग जाऊँ, भगाने लग जाऊँ, तो फिर इसका साउंड बहुत गंदा हो जाता था। तो अब इसको लगाते हैं और फिर दिखाते हैं। तो अभी आप भी देख सकते हो माइक लगा दिया गया है, और ये है वो कन्वर्टर। यहाँ आप देख सकते हो पक्का कर दिया है सारा अंदर से निकाल के, इसके कहीं कोई केबल नहीं दिख रही है, बस ये इतना तो दिखना ही है। अभी इसको टेस्ट करने का टाइम आ चुका है। वैसे मैं अभी पहले की भी क्लिप डाल रहा हूँ वीडियो में, जो पहले साउंड आ रहा था आप उसको भी सुनिए। उसके बाद अभी मैं जब ट्राई करता हूँ तो उसके बाद इसके बाद जो रिजल्ट आ रहा है उसकी आवाज़ सुनिए। वैसे मेरा जो मोटो व्लॉग सेटअप है, आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने अभी कुछ ही वक्त पहले इसको सैंपल किया है, तैयार किया है, और ये एक इशू दे रहा है। वो अभी आप इशू आपके सामने ही है कि ये जो है, अगर मैं रुका हुआ कहीं बात कर रहा हूँ तो काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी आती है, बट जैसे ही मैं चलने लग जाता हूँ तो साउंड क्वालिटी की ऐसी कम तैसी हो जाती है। तो कल काफ़ी कुछ चेक किया गया इसके बारे में, और फाइनली ये रिजल्ट निकला कि इसका माइक ख़राब है। अभी तक जो मैं माइक यूज़ कर रहा था उसका नाम है बोया BY-M1, और ये तो मैंने ले भी गलत लिया था शायद से। ये 20 मीटर केबल वाला, बहुत लंबी हो रही थी, एडजस्ट करने में काफ़ी परेशानी रहती थी, बट कोई बात नहीं, उसको मैं एडजस्ट कर रहा था फिर भी, बट साउंड में मज़ा नहीं आया तो उसको निकाल दिया। अभी इसका भी पता नहीं है कैसा रिजल्ट आने वाला है। वैसे तो अगर रिजल्ट अच्छा आएगा तभी ये वीडियो आएगी, ये सच्चाई है। एक बार उसका जरूर से देखना, और वीडियो को बिना स्किप किए देखना। वैसे मैं काफ़ी लेट बोल रहा हूँ, बट शुरू में बोल देना चाहिए था। बिना स्किप किए देखोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, और छोटी छोटी चीज़ें कुछ सेकंड में निकल जाती हैं, कुछ लोग इसको छोड़ देते हैं। हेलो हेलो, माइक की टेस्टिंग चालू है। कैसे आप सब, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। वैसे अभी गर्मी बहुत हो रही है, बाहर भी राइड करना है, चेक करना है। वैसे अभी बस इतनी टेस्टिंग चालू है कि माइक काम कर भी रहा है नहीं, कितनी अच्छी क्वालिटी आ रही है वो तो चलने के बाद ही पता चलेगा। क्यों? क्योंकि पहले अगर मैं रुका हुआ था तब भी साउंड बहुत क्लियर आती थी, एंड जब मैं चलाने लग जाता था बाइक या थोड़ी तेज़ी पर कर लेता था तो साउंड फटने लग जाती थी। अभी बस इतना चेक करना है कि माइक काम कर रहा है नहीं, उसके बाद राइड करते हैं और आपको दिखाता है। तो अभी इससे पहले भी एक क्लिप शूट की थी, वही मैं अभी डालूंगा। उसमें साउंड बहुत ही गंदी आई, पता नहीं ऐसा क्यों हुआ। अभी मैं दोबारा से एक बार चेक कर रहा हूँ। इसका एक और प्लग था, वो लगाने के बाद अभी देखते हैं कैसी साउंड आती है, चेक करता हूँ, उसके बाद ही राइड करूँगा। इतना तो पता चल जाए कि यहाँ पर ठीक चल रहा है, क्योंकि वो यहाँ पर तो ठीक चलता था रुके हुए पर। तो चलिए जी, अभी देखते हैं कैसा साउंड इसका आने वाला है। अभी भी वैसे थोड़ा थोड़ा तो मुझे डाउट हो रहा है, पता नहीं कैसा आएगा, देखते हैं अभी। चलो जैसा भी रहेगा, एक बार थोड़ी सी हाई स्पीड ज़रूर करके देखनी है कि कैसा रहता है, क्योंकि हाई स्पीड पर ये ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। देखो कैसी आती है साउंड। चलिए जी, अब मैं तो बाद में चेक करूँगा पहुँचने के बाद क्या होता है क्या नहीं होता है। बाकी आप सुन ही रहे होंगे अभी तक। आप भी क्या सुनेंगे, पहले तो मैं एडिट करूँगा तभी सुनेंगे। सच्चाई में लोगे तो सच्चाई में तो यही रहेगा ही। वैसे अक्सर मेरा मूड खुशी रहता है, क्योंकि हम टेंशन लेते नहीं है ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ों की। अगर नहीं भी काम करेगा तो कोई बात नहीं, इसको रिटर्न करेंगे एंड दूसरा मंगवाएंगे। कोई तो काम करेगा, ऐसा तो नहीं है कि ये कवाली कर देंगे हम इस GoPro को, इतना पैसा खर्च किया है। तो माइक अडेप्टर पक्का सही है डेफिनेटली, क्योंकि मैंने चेक किया है। हीरो 9 के सेटअप तो वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था ये माइक, तो इस पर तो कोई डाउट नहीं है इसी का प्रॉब्लम माइक का ही। अगर ये भी काम नहीं किया तो दूसरा मंगवाएंगे। वैसे मैंने जो अभी दुकान पर ही शूट की थी वो छोटी सी क्लिप, उसमें सही आई साउंड। बाकी अगर चलाते हुए तो गड़बड़ आएगी। अभी आप भी देख सकते हो मैं हूँ 96, 100, 105, 6, 7, 8, 115। ओके, अगर इतने पर सही आई तो सारा कुछ सेट है, इसको रखेंगे। वरना इस पर 7 दिन की रिटर्न पॉलिसी है, उसको रिटर्न करेंगे और तुरंत अपना पैसा वापस लेंगे और कुछ नया ऑर्डर करेंगे। वैसे तो हो जाना चाहिए, नहीं हो ज़्यादा परेशानी। मैं भी काफ़ी परेशान आ गया हूँ इन चीज़ों से। इतना ज़्यादा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि माइक टेस्ट करना है। अभी यहीं से रिटर्न कर लेते हैं, काफ़ी चला लिया है, इतने में ही पता चल जाना है क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। रिकॉर्डिंग बंद तो नहीं है, इसमें दिखेगा भी नहीं है, छोटे शीशे लगा दिए हैं। तो चलो जी, इधर से रिटर्न कर लो। बहुत गर्मी हो रही है, इतनी गर्मी में आगे में। और एक चटके लग रहे हैं भाई, चटके जिसको बोलते चटके। यहाँ तो नहीं था भाई। ओके, आ गया तो कोई थंबनेल ले लेंगे, इसी का ले लेंगे। थंबनेल का अक्सर क्रेज रहता है।
सरदार जी। और इतनी हवा, आप पेड़ देख सकते हो। वैसे इस वक्त अगर नॉइज़ आ भी रही होगी तो हवा भी बहुत ज़्यादा चल रही है, तो फिर आज तो वैसे भी आज ही चलनी थी क्या। अगर आज हवा नहीं चलती तो अच्छा। और वैसे चलते हैं अभी दुकान पर और देखते हैं क्या सीन सेट है। अभी बंद करते हैं और मिलते हैं सीधे। और अभी ऐसा लग रहा है कि हमारा पॉपट कट चुका है, बिल्कुल मज़ा नहीं आया साउंड में, तो अभी इसको रिटर्न करना है हर हाल में और पेमेंट वापस लेनी है। और किसी अच्छी कंपनी का, आई थिंक के रोड का मुझे ऑर्डर करना पड़ेगा, तभी कुछ इसका हल निकलेगा। जो मेरा बोया वाला था उसके साथ भी यही इशू था, एंड ये जो मैंने अभी मंगवाया इसके साथ भी यही इशू है। अभी मैं रोड का ऑर्डर करूँगा तभी शायद मुझे लगता है कि कुछ हल इसका निकलेगा। बाकी चलो ठीक है, अब इस वीडियो में तो पॉपट कट गया, बट स्टिल मैं अभी इसको अपलोड ज़रूर करूँगा। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, और अच्छा नया लगा हो तो डिसलाइक कर देना, कोई बात नहीं है, और करना एक अच्छा सा कमेंट। मिलते हैं फिर किसी अच्छी वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू।